दोस्तों, भारत की एक ऐसी ट्रेन जो बिना रुके लगातार 5 घंटे तक चलती रहती है। क्या आपने भी इस ट्रेन में कभी सफर किया है और वह कौन सी ट्रेन है, आइए जानते हैं। उससे पहले वीडियो को एक लाइक करके द ट्रेन फैक्ट चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, भारत में तमाम ट्रेनें रोज ही सैकड़ों किलोमीटर की दूरी तय करती है, लेकिन भारत की सबसे लंबी नॉन स्टॉप ट्रेन की किताब इस एक्सप्रेस ट्रेन के नाम है, जो की नई दिल्ली से कोटा जंक्शन के बीच करीब 465 किलोमीटर का सफर 5 घंटे 10 मिनट में तय करती है, और वो भी बिना कहीं रुके, यानी बीच में कोई भी स्टॉपेज नहीं है। और उस ट्रेन का नाम है मुंबई नई दिल्ली मुंबई तेजस राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन। आप जिस ट्रेन में सफर करते हो वो बिना रुके कितने देर तक चलती है और कौन सी ट्रेन है, कमेंट में लिखकर जरूर बताना।